एक बार की बात है, एक भूखी गाय बाजार में घूम रही थी। उसे दूर से जलेबी की दुकान दिखी। मिठास हलवाई गाय के पेट में गड़गड़ाहट हुई और वो बोली, आज तो जलेबी खाकर ही दम लूंगी। धीरे धीरे वो दुकान के पास पहुंची और झट से पूरी थाली की जलेबियां गटक गई। हलवाई चिल्लाया, अरे ओ चोर, कोई इसे पकड़ो। गाय जोर से भागी, पूरा मोहल्ला उसके पीछे। कभी इधर कभी उधर हंगामा मच गया। तभी आता है एक पुलिस वाला बंदर। सीटी बजाकर उसने गाय को रोका। बंदर बोला, तुमने दुकान से चोरी क्यों की? गाय ने मासूमियत से कहा, साहब बहुत भूख लगी थी। बंदर मुस्कुराया और बोला, चोरी नहीं, अगली बार पैसे से लेना। और फिर सबने मिलकर गाय को गरम गरम जलेबियां खिलाई। और हाँ, आपने इस भूखी गाय के लिए अभी तक एक लायक नहीं किया।